पेट्रोल इंजन के मुकाबले जो डीजल इंजन होता है उसके जो कंपोनेंट होते हैं वो हैवी के होते हैं और बल्कि के होते हैं। बेसिकली क्या होता है, जो डीजल इंजन का जो बोर होता है एज़ कम्पेयर टू पेट्रोल इंजन के मुकाबले काफ़ी कम होता है, और जो उसका स्ट्रोक लेंथ होता है वो पेट्रोल इंजन के मुकाबले काफ़ी बड़ा होता है। तो ये रीज़न होता है। बेसिकली क्या होता है, जब भी ये कंबशन होता है इसके अंदर तो अनकंट्रोल वे में होता है, इसलिए इसके जो कंपोनेंट होते हैं ज़्यादा हैवी रखते हैं। इसका एग्जांपल हम इस इमेज को देख के पता लगा सकते हैं। बेसिकली क्या होता है, इस दोनों में बम रखे हैं, हमने अगर इसमें विस्फोट होता है तो जाहिर सी बात है छोटे वाले को ज़्यादा डैमेज करेगा, इसलिए इसका जो कंपोनेंट होता है वो हम हैवी रखते हैं। तो वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।